काफी लंबे समय से खांसी होना, सूखी खांसी होना, कफ नहीं निकलना, गले में और सीने में दर्द होना, खराश होना और सांस नहीं ठीक से ले पाना। ऐसा महसूस हो कि सांस लेने में काफी परेशानी हो रही है और खांसी रुक नहीं रही है, उसके लिए मैं डॉक्टर विश्वास आज आपको 2 दवा बता रहा हूँ। पहला जस्टिशिया मदर टिंचर, जिसको आप आधे ग्लास पानी में 15 से 20 बूंद दवा मिला के दिन में 3 बार लें। और स्पोंजिया टोस्टा 30 पोटेंसी में 2 से 3 बूंद दिन के 3 से 4 बार लें और ऐसी खांसी से आराम पाएं।